दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आप सबको बताने वाला हूँ, ये जो देख रहे हैं फ़ोन, ये आईफ़ोन है दोस्तों, देख सकते हैं आईफ़ोन है। और इसमें प्रॉब्लम क्या है मैं आप सबको बताना चाहता हूँ। प्रॉब्लम इसमें है कि यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबुक या कहीं से भी वीडियो हम चला रहे हैं, इसमें साउंड नहीं आ रहा है दोस्तों, इसमें साउंड नहीं आ रहा है। मैं बहुत परेशान हो गया। दरअसल ये मेरा फ़ोन नहीं है, मेरे किसी रिश्तेदार का है, जो कि उसके फ़ोन में इस तरह का प्रॉब्लम आ गया। फिर उसने हमें दिया और मैंने इसे ठीक किया है आज। तो मैंने सोचा कि आप लोग को भी बता दूं कि ये प्रॉब्लम कैसे ठीक किया जा सकता है। मैंने देखा इसमें तो स्पीकर का आवाज़, स्पीकर ठीक है, सब कुछ करके देख लिया, स्पीकर ठीक था। स्पीकर में यहाँ से साउंड इसका आ रहा था, ठीक है, देख सकते हैं यहाँ से इसका साउंड आ रहा था, लेकिन स्पीकर सही निकला। और यहाँ से भी बजा के देखा, देखिए यहाँ से, तो यहाँ से साउंड आ रहा है इसका, इसी तरह से साउंड आ रहा था। लेकिन यूट्यूब, फेसबुक या किसी भी सोशल मीडिया से हम गाना बजाने का प्रयास कर रहे थे तो नहीं बज रहा था, ठीक है, साउंड नहीं आ रहा था बिल्कुल भी, बहुत दिक्कत था, कॉल आने पर भी नहीं आ रहा था। तो फिर इस कंडीशन में इसे मैं कैसे ठीक किया, आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, क्योंकि आपके साथ अगर आईफोन हो या फिर किसी भी फ़ोन हो, एंड्रॉयड फ़ोन भी हो या आईफोन हो, कोई भी फ़ोन हो, तो आपका इस तरह का प्रॉब्लम आ सकता है दोस्तों। तो मैंने सबसे पहले आपको 7 स्टेप बताऊंगा, 5 से 7 स्टेप बताऊंगा कि कैसे आप ठीक कर सकते हैं इस तरह का अगर प्रॉब्लम आ गया एंड्रॉयड फ़ोन या किसी भी आईफोन में। तो आपको मैं बता देता हूं कि सबसे पहले आपको करना क्या है, सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद सेटिंग रीसेट करना है, सेटिंग ऑल सेटिंग को रीसेट मार देना है। इसके बाद मोबाइल को रीस्टार्ट कीजिएगा और स्पीकर देखिए यहाँ पे है, इसको कचरा जो भी होगा, कचरा वगैरह सारा साफ कर लीजिएगा। सारा प्रॉब्लम को देखने के बाद मोबाइल को भी पूरा मैंने खोला, पूरा मोबाइल को खोल के देखा, लेकिन कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं था। इसमें कंडीशन में समझ में नहीं आ रहा था कि इस मोबाइल को कैसे ठीक किया जाए। फिर मैंने दिमाग लगाया और एक काम किया, जो कि आपको भी करना है दोस्तों, या फिर आईफोन हो या फिर एंड्रॉयड फ़ोन हो, कोई भी फ़ोन हो, और किसी भी फ़ोन में इस तरह का प्रॉब्लम आता है, 100% आएगा, इसका कोई ये नहीं है, कोई भी फ़ोन में आ जाएगा ये प्रॉब्लम। अगर आपका भी फ़ोन में आया है और आप वीडियो को देख रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है दोस्तों। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब करो और शेयर भी कर लेना वीडियो अगर यूज़फुल लगता है तो। दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पे सेटिंग में आइएगा। सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है अपडेट, यहाँ पे लिखिएगा अपडेट। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट लिखा हुआ है दोस्तों। यहाँ पे आपको करना क्या है, सॉफ्टवेयर अपडेट मार देना है, ठीक है, सॉफ्टवेयर अपडेट फुल मार देना है आपको। इसके बाद आपका मोबाइल का जो प्रॉब्लम है वो 100% दूर हो जाएगा और आपका यहाँ पे यूट्यूब, फेसबुक जो भी है सब कुछ चलने लगेगा और साउंड देने लगेगा, गाना बजने लगेगा, जो भी आवाज़ है वो बाहर आने लगेगा दोस्तों, और आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है, बड़े ही आसानी से। तो मैंने इस फ़ोन का ठीक किया है, अभी मैं आपको बजा के सुनाता हूँ। चलिए, इसमें नेट नहीं है थोड़ा सा, इसकी वजह से अभी मैंने वाईफाई लिया था, इसके वाईफाई लिया और ठीक भी किया। तो चलिए मैंने वाईफाई से कनेक्ट कर चुके हैं मोबाइल को, और अभी दिखाते हैं आपको साउंड बजा के, देखिए देखिए, ये लो बेटा। तो आपने देखा यहाँ पे साउंड दे रहा है बिल्कुल अच्छे तरीके से, और इसमें साउंड ही नहीं दे रहा था तो बहुत परेशान थे। हमने बहुत सारा ट्रिक जो है ना करके देख लिया था, लेकिन फिर भी नहीं हो रहा था। लास्ट स्टेप में यही था कि मैंने सॉफ्टवेयर अपडेट किया और हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया दोस्तों। तो चलिए, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।